हेलो दोस्तों, मेरी वीडियो में स्वागत है। आज इस वीडियो में चलिए दिखाते हैं गाड़ी को स्टार्ट करके गाड़ी में कैसा साउंड आ रहा है, तो उसी हिसाब से हम काम करेंगे। चलिए अभी लैपटॉप को कनेक्ट करते हैं और देखते हैं क्या फाल्ट कोड आ रहा है, उसी के हिसाब से काम करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर बने रहें। चलिए अभी लैपटॉप को कनेक्ट करते हैं और देखते हैं कौन सा फाल्ट कोड है। तो यहाँ पे लैपटॉप हमारा कनेक्ट हो चुका है। तो यहाँ पे देख सकते 2 फाल्ट कोड हमारे यहाँ पे 3 फाल्ट कोड एक्टिव है। 272 ये हमारा 2 बार आया हुआ है। ये हमारा फ्यूल पंप का आया हुआ है। उसके बाद हमारा जो 2311 है 5 बार आया हुआ है। उसके बाद जो 553 ये हमारा 12 बार हुआ। चलिए 272 वाले फ्यूल पंप प्लंजिंग असेंबल्स सर्किट वोल्टेज ऑफ नॉर्मल शॉर्ट टू लो सोर्स हाई सोर्स। तो इस पर हम चलते हैं, इसके डिस्क्रिप्शन में देखते हैं क्या क्या चेक करने के लिए बोल रहा है, उसी के हिसाब से हम काम करेंगे। चलिए इसको ओपन करते हैं। तो यहाँ पे ओपन हो चुका है। इंजन फ्यूल पंप प्लंजिंग असेंबली सर्किट वोल्टेज ऑफ नॉर्मल शॉर्ट टू हाई सोर्स हाई सिग्नल वोल्टेज ओपन सर्किट डिटेक्ट कर रहा है। तो यहाँ पे देखिए इफेक्ट क्या पड़ेगा, गाड़ी जो है अच्छे तरीके से स्टार्ट नहीं हो पाएगा और मे भी स्टॉप करने की गाड़ी बंद भी पड़ सकता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सॉफ्ट टॉल्क में आ चुके हैं। तो दिस फाल्ट कोड एक्टिव इन द ECM डिटेक्ट द ओपन शॉर्ट सर्किट फ्यूल पंप एक्चुएटर। तो यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप आप आगे करके चेक कर सकते हैं क्या क्या चेक करना है। तो यहाँ पे नेक्स्ट करके लूज कनेक्शन हो सकते हैं, वायरिंग शॉर्ट हो सकता है, फॉल्टी हो सकता है, ये चेक कर सकते हैं। तो चलिए अभी इसको हम कट करते हैं, बाकी का फाल्ट कोड है वो भी देख लेते हैं। तो बाकी जो हमारा फाल्ट कोड 2311 है ये हमारा 5 बार काउंट हुआ है। इलेक्ट्रॉनिक फ्यूल इंजेक्टर कंट्रोल वाल्व सर्किट कंडीशन स्टिक द फ्यूल पंप एक्चुएटर सर्किट रेजिस्टेंस टू द IR टू लो और एंड द इंटरटेनमेंट कनेक्शन हैज़ बीन डिटेक्टेड। तो यहाँ पे पोजिटिव रिड्यूस इंजन परफॉर्मेंस, यानी कि जो इंजन की परफॉर्मेंस है वो सही नहीं आएगी। तो यहाँ पे देखें सॉफ्ट टॉल्क में क्या क्या है, नीचे आप यहाँ पे देखेंगे तो क्या क्या फाल्ट कोड इंक्लूड फ्यूल पंप एक्चुएटर हाई रेजिस्टेंस इंजन हार्नेस रेजिस्टेंस लूज कनेक्शन फ्यूल पंप एक्चुएटर। तो ये इतने सारे प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो आप स्टेप स्टेप बाय जो पढ़ सकते हैं, पढ़ के जो है आगे। चलिए अभी हम बाकी का फाल्ट कोड जो हमारा है उसको चेक करेंगे और स्टेप बाय स्टेप जो है देखेंगे। तो यहाँ पे डील फिल्टर के भी प्रॉब्लम हो सकते हैं, इतना सारा चेक करेंगे स्टेप बाय स्टेप। उसके बाद हमारा जो फाल्ट कोड अगला है 0553 ये हमारा 12 बार काउंट हुआ इंजेक्टर मैटरिंग रियल प्रेशर डाटा वैलिड एबनॉर्मल रोटरी रेंज। तो इस पर हम क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं इंजेक्टर मैटरिंग रियल प्रेशर डाटा वैलिड Majority server level engine control module ECM has been detected that the fuel pressure higher and than commanded pressure, यानी कि कमांड प्रेशर पे हाई डिटेक्ट कर रहा है। तो अभी हम बताएंगे कहाँ पे चेक करना है। तो यहाँ पे भी सॉफ्ट टॉल्क में देखेंगे तो आप अपने सॉफ्ट टॉल्क में पढ़ सकते हैं आगे क्या क्या चेक करना है, यहाँ पे आपको मालूम पड़ जाएगा। तो चलिए अभी हम यहाँ से बैक चलते हैं और बैक जाने के बाद अभी हम डाटा मॉनिटर में चलेंगे, वहाँ पर आपको हम प्रेशर दिखाएँगे। तो चलिए इसको कट करते हैं और डाटा मॉनिटर एंड लॉगर को ओपन करते हैं। तो थोड़ा हम वेट करेंगे तो हमारा डाटा मॉनिटर ओपन हो चुका है। तो चलिए यहाँ पे हम ऑल पैरामीटर पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे हमारा पैरामीटर आ चुका है। तो यहाँ पे चलिए सबसे पहले हम जो है फ्यूल सिस्टम में चलेंगे, वहाँ के पैरामीटर चेक करेंगे और फ्यूल कमांड और मेजरमेंट चेक करेंगे। हमारा जो फ्यूल कमांड और मेजरमेंट सही आ रहा है कि नहीं वो हम कंफर्म करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो प्रेशर है वो 1831 बार दिखा रहा है, वो हमारा मेजर, और कमांड कितना कर रहा है 750 बार। तो यहाँ पे प्रेशर में दिक्कत आ रहा है, यानी कि कमांड जितना उतना डिमांड नहीं हो रहा है, ज़्यादा आ रहा है। तो क्यों आ रहा है वो हम देखेंगे। तो इस वीडियो में बने रहे, तभी हम गाड़ी को स्टार्ट किए करेंगे तो हमारा प्रेशर कितना आ रहा है वो दिखाएंगे।
तो यहाँ पे हमारा जो फॉल्ट है वो मिल गया है। यहाँ पे जो डीजल का प्रेशर सही निकला है। यहाँ पे देख सकते हैं गाड़ी हमने स्टार्ट किया है। तो यहाँ पे गाड़ी स्टार्ट करने के बाद देख सकते हैं प्रेशर जो है 2000 तक जा रहा है मेजरमेंट, और कमांड हमारा 700-600 कर रहा है। और यहाँ पे भी मेजरमेंट 1900 हो रहा है और 700 कमांड कर रहा है। तो यहाँ पे जो प्रेशर में हमारा गड़बड़ चल रहा है। तो यहाँ पे जो है कमांड और मेजरमेंट जो है दोनों बराबर रहना चाहिए। कितना कमांड करा उतना डिमांड होना चाहिए, जिसकी वजह से जो हमारा जो है डीजल का प्रेशर सही रहता है। तो यहाँ पे डीजल प्रेशर मिरर है। चलिए फ्यूल लाइन सिस्टम के आगे हम चेक करेंगे। तो यहाँ पे हमने फ़िल्टर खोला है। तो यहाँ पे देखते हैं फ़िल्टर जो है डीजल काला ही निकल रहा है। तो यहाँ पे फ़िल्टर बुरी तरीके से चेक हो गया है। तो इस गाड़ी में हम फ़िल्टर डाल के देखेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं पकड़ा हुआ था, फिल्टर कंडीशन कैसे हो चुकी है। तो चलिए इस गाड़ी में फ़िल्टर डालेंगे और उसके बाद जो है हम आगे का भी चेक कर लेते हैं। कॉमरेल का और पंप का वोल्टेज आ रहा है कि नहीं वो हम कंफर्म करेंगे। चलिए व्यू पर चलते हैं। कॉमरेल का चेक करेंगे। कॉमरेल का चेक करने के बाद फिर हम सीधा पंप का चेक करेंगे। और उसके बाद जो है फ़िल्टर का तो हमने डाल दिया, अभी दिखाएंगे फ़िल्टर का। यहाँ फ़िल्टर डाल दिया नया। तो यहाँ पर देख सकते फ़िल्टर को डाल दिया है। तो यहाँ पे देख सकते किसी ने वाट ठूसा है इसमें। सॉकेट भी ख़राब हो गया है। एक में 5 वोल्ट आ रहा है, ठीक। दूसरे में लगाओ, दो में 5 वोल्ट आना चाहिए, ठीक है। दो में 5, तीसरे में लगाओ। तो हमारा ग्राउंड ठीक है, ग्राउंड चेक करो, ठीक है। उठाई तो नहीं भाई इसको। गेहूँ वाट ठूसा है, देख सकते हैं सभी सॉकेट में वाट ठूसा हुआ है। पिन फैल गया सभी का। चार वोल्ट ठीक, दूसरा लगाओ। दूसरा हमारा 0 वोल्ट आ रहा है, दूसरा हमारा ग्राउंड का है, ठीक है। सॉकेट मार दोनों में लगाओ मार। तो यहाँ पे भी फिट कर लिया है साफ़ करके। और चलिए लैपटॉप पे चलते हैं और गाड़ी को चालू करेंगे और देखते हैं हमारा जो है डीजल अभी सही आ रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे भी कमांड जो है, तो यहाँ पे जैसे कमांड जो है 500-700 आ रहा है और मेजरमेंट जो है 1700-2000 आ रहा। तो यहाँ पे अभी भी प्रॉब्लम है इस गाड़ी में। तो यहाँ पे जो डीजल की सप्लाई सही नहीं आ रही है, फिर भी हमने जो फ़िल्टर डाला। तो चलिए अभी जो है हम जो फाल कोड देखते हैं, हमारा फाल कोड जो नेटिव हुआ कि नहीं हुआ वो देख लेते हैं। इसको कट करते हैं, ठीक है। करो, स्टार्ट करो। तो यहाँ पे रेस करने के बाद भी वही हो रहा है, आवाज़ आ रहा है और डील की वजह से। तो यहाँ पे देखते हैं हमारा जो एक फाल कोड है 2311 है, ये इनेक्टिव हो चुका है, इलेक्ट्रॉनिक फ्यूल इंजेक्शन कंट्रोल वाला। एक बार और देखते हैं फाल कोड जो हमारा इनेक्टिव होने के बाद देखते हैं प्रेशर अभी सही आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ऑल पैरामीटर पर क्लिक कर लेते हैं।
और नीचे स्क्रॉल कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी, चलिए रेस करते हैं। यहाँ पे फिर भी देख सकते हैं 2500 मेजरमेंट आ रहा है और कमांड जो है 700-800 आ रहा है। तो चलिए अभी आगे का चेक करेंगे। तो चलिए अभी हम जो है MD वाल खोल लेते हैं फ्यूल पंप का, इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोलर फ्यूल पंप का। तो यहाँ इसमें 3 एलेंकी का रहता है, तो हमने खोल लिया, इसको हम बाहर लेते हैं और आपको दिखाएंगे भी इसमें क्या प्रॉब्लम हो गया है, कैसे आपको चेक करना है कि ये सही है कि ख़राब है। तो चलिए भी दिखाते हैं आपको, इसको ले लेते हैं बाहर। चेक कराइए कैसे ख़राब है। चलिए इसको बाहर लेते हैं। खोल लिया है, तो ये देख सकते हैं, तो ये इसको ठोकने पे आवाज़ आना चाहिए। चलिए भी दिखाते हैं। ये देखिए इसमें आवाज़ नहीं आ रहा है, लगता है जाम हो गया है। नया वाला आपको दिखाते हैं कैसा है। ये देखो नया वाला है, इसको पीटेंगे ना, ये देखो, ये देखो ऐसा आवाज़ आना चाहिए। तो चलिए अब इसको नया वाला फिट करते हैं। ये हमारा पुराना वाला जो है चेंज करेंगे। अगर ये नया डाल के नहीं होगा तो हमको पंप खोलना पड़ेगा। तो चलिए अभी फिट करते हैं उसको। तो अभी हमने कॉम ऑयल का भी सॉकेट चेंज करेंगे, क्योंकि कॉम ऑयल का जो है काफ़ी जंग लग गया है, तो इसकी वजह से भी प्रेशर डिमांडिंग कम आ रहा है। तो इसको भी हम सॉकेट चेंज करेंगे और उसका भी सेंसर चेंज करेंगे और देखते हैं उसके बाद हमारा जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो रहा है कि नहीं हो रहा है, वो हम कंफर्म करेंगे। नहीं तो हमारा जो है पंप का प्रॉब्लम आएगा, अब हमको खोल के भेजना पड़ेगा। तो चलिए इसको सॉकेट को वायर को हम जो है जल्दी जल्दी टेपिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने वीडियो को फास्ट कर दिया है। तो उसको टेपिंग करने के बाद जो है सेंसर को हम चेंज करेंगे। उसके बाद देखते हैं हमारा जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो रहा है कि नहीं। जो थोड़ा मिला दें। तो हमारा पुराना वाला है, ये नया वाला है। चलिए नया वाला भी डालते हैं। सॉकेट तो सेम दिख रही है, ठीक है। ना ही रे, अरे चिटिया पर जात रहा। देखे देखे तू देखे, बस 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 बस। बस रे पक्का रहता है। स्प्रे ले, चलो सॉकेट को लगाओ। ऊपर है ऊपर। हाँ सर, तो ये मैंने सॉकेट भी नया डाल दिया है, ये भी नया डाल दिया है। चलिए हल्का एक्सीलेटर देके मारो, एक्सीलेटर दो। एक्सीलेटर देके ओके। अब देखो खैरी क्यों देखो चेक रहा है, हो गया ना, एक्सीलेटर दो। तो चलिए अभी हमने बैटरी को कट आउट कर दिया है, फिर से बैटरी को ऑन करके और दोबारा हम कनेक्ट करेंगे और देखते हैं अभी हमारा जो फाल कोड है वो फाल कोड जा रहा है कि नहीं, और प्रेशर भी चेक करके दिखाएंगे प्रेशर हमारा सही आ रहा है कि नहीं। तो वीडियो में बने रहें। चलिए अभी कनेक्ट हो चुका है, इसको ऊपर कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं अभी हमारा एक फाल कोड जो है एक्टिव में है, बाकी 3 जो इनएक्टिव में जा गए 0553। चलिए हम प्रेशर को दिखाते हैं और गाड़ी को रेस करेंगे तो हमारा ये फाल कोड चला जाएगा, अगर प्रेशर सही रहेगा तो चलिए पैरामीटर को ओपन करते हैं और ऑल पैरामीटर पर हम क्लिक करते हैं
तो नीचे स्क्रॉल कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी हम ज़्यादा नीचे आ चुके हैं, इसको ऊपर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी हमारा जो कमांड है वो 650 कर रहा, 700 के आसपास, और मेजरमेंट 2 बार कर रहा। तो अभी गाड़ी स्टार्ट नहीं है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं गाड़ी को और देखते हैं हमारा प्रेशर आइडल में 400-450 रहना चाहिए। और रेस करने पे जितना कमांड उतना डिमांड भी रहना चाहिए। तो यहाँ पे चलिए गाड़ी स्टार्ट करते हैं। तो चलिए गाड़ी को स्टार्ट करते हैं सेल्फ मार के। यहाँ पे देख सकते हैं प्रेशर बढ़ रहा है 200-400। तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी हमारा कमांड जो है 500-550 है और मेजरमेंट भी 550 के आ रहा है, यानी कि भी हमारा जो प्रेशर कमांड और डिमांड जो बराबर आ रहा है। तो इसमें जो 100 से ज़्यादा एरर नहीं होना चाहिए, नहीं तो हमारा रिलीफ वाल का फॉल कोड भी आता है। तो यहाँ पे ज़्यादा एरर नहीं आ रहा है। तो चलिए अभी हम गाड़ी को रेस देते हैं और देखते हैं प्रेशर बढ़ रहा है और डिमांड सही आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो आइडल में हमारा प्रेशर सही आ रहा है। तो यहाँ पे आइडल में प्रेशर जो सही आ रहा है। चलिए अभी इसको हम कट करते हैं और देखते हैं हमारा फॉल कोड जो है 553 जो था वो नेगेटिव में गया कि नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हैं प्रेशर सही आने की वजह से जो है 553 जो 12 बार काउंट था ये भी हमारा नेगेटिव में जा चुका है। यहाँ पे सारे फॉल कोड जो नेगेटिव में जा चुके हैं। तो चलिए अभी हम फॉल कोड को डिलीट कर लेते हैं और डिलीट करने के बाद फिर से हम प्रेशर चेक करेंगे रेस देके, और गाड़ी का ट्रायल भी करेंगे, क्योंकि रनिंग में भी चेक करना पड़ेगा कि हमारा प्रेशर जो सही आ रहा है कि नहीं आ रहा है। क्योंकि जब गाड़ी रनिंग रहता है रोड पे तो उस समय प्रेशर डिमांड बराबर रहना चाहिए, अगर नहीं रहेगा तो उस समय भी फॉल कोड हमारा आता है। तो गाड़ी अभी खड़ी है आइडल में इसकी वजह से। तो चलिए फटाफट फॉल कोड को डिलीट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा फॉल कोड भी डिलीट हो चुका है, थोड़ा हम वेट करेंगे। तो यहाँ पे हमारे सारे फॉल कोड जो डिलीट हो चुके हैं। तो अभी चलिए डाटा लॉगर एंड मॉनिटर में चलते हैं और वहाँ पे फिर से हम प्रेशर को मेजरमेंट करेंगे रेस देने के बाद। उसके बाद हम गाड़ी को ट्रायल करेंगे। तो चलिए ऑल पैरामीटर फिर से क्लिक करते हैं और नीचे स्क्रॉल कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी गाड़ी स्टार्ट है और आइडल में 450 जो है प्रेशर 12 आ रहा है। तो अभी देखते हैं स्टार्ट करते हैं और रेस करते हैं। तो यहाँ पर देखते हैं रेस करने के बाद जो है 1000 जा रहा है मेजरमेंट और कमांड भी 1000 तक जा रहा है। तो आप जैसे रेस करेंगे उसी के हिसाब से प्रेशर चेंज होता है और हम जो है मैक्स प्रेशर आपको दिख जाएगा कितना आ रहा है कितना नहीं। तो अभी फॉल कोड कोई नहीं, चलिए भी गाड़ी का ट्रायल भी मारेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं अभी हम जो है गाड़ी को ट्रायल मारने आए हैं। तो अब यहाँ पे लैपटॉप में दिखाते रहेंगे प्रेशर कितना आ रहा है कितना नहीं। यहाँ पे फॉल कोड कुछ नहीं आ रहा है और यहाँ पे प्रेशर देख सकते हैं 1100 आ रहा है, 1200 बराबर चल रहा है मेजरमेंट और कमांड। तो आपको देख सकते हैं क्लियर नज़र नहीं आ पा रहा हो क्योंकि गाड़ी हिल रहा है। तो फ्रेंड्स अगर हमारे चैनल पर नए हों या हमारे वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को दबा दें। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और आपको कोई सवाल हो तो कमेंट कीजिए, उसका जवाब देने की कोशिश जरूर करेंगे। तो तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। यहाँ पे भी देख सकते हैं प्रेशर सही आ रहा है।